الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطاهرين اللهم صل على محمد وآل محمد. قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. تو اذكار گرامی ہمارے موضوع گفتگو ہے تفسیر موضوعی. تو یہ تفسیر موضوعی کا ایک دور شروع کر رہے ہیں اور ان شاء اللہ یہ موضوعاتی گفتگو کا جو ہے انتہائی بہت بہت مفید ثمرات ہوں گے. تو اس میں ہمارا جو ترتیب اور جو طریقہ کار ہے وہ یہ ہوگا کہ ہر آیت کی موضوع ہوگا اس آیت کا ہم نے اٹھانا ہے اور اس آیت پہ چند حکم پر ہم نے گفتگو کرنا ہے. تو پہلا پوائنٹ ہوگا کہ اس آیت کے جو اعراب ترکیب ہم ترکیب کہتے ہیں اور عربی میں اعراب کہا جاتا ہے. تو اس پہ ہم نے گفتگو کرنا ہے تفصیل اللہ کو تو اعراب کیا ہوگا. اس کے بعد پھر دوسرا پوائنٹ اس کی تجزیہ پر گفتگو ہوگا کیونکہ جو الفاظ ہیں اس کے مکمل جو مکمل تفصیلی جو ہے تجزیہ لغت میں یہ کتنے معنوں میں استعمال ہوا ہے کیا طریقۂ کار ہے. اس کے بعد پھر جو الفاظ معنی آئے گا مشکل الفاظ قرآن کے مختلف جو الفاظ ہیں اس کے مفاہیم پہ گفتگو کریں گے. اور اس کے بعد پھر اس موضوع سے متعلق آیت سے متعلق جو مفسرین کے جو بعض اہم اہم جو چیدہ نکات ہیں ان شاء اللہ ہم اس کو بھی ہمارے جو ہے گفتگو کے اندر گفتگو کر لیتے ہیں. تو لہٰذا ہمارے گفتگو کا مقصد یہ ہوگا ہمارا موضوع ہے جی تفسیر موضوعی. ٹھیک ہے, اور موضوع بحث آج کا ہوگا قرآن. قرآن پہلا موضوع ہے, موضوع نمبر ایک ہے قرآن کریم. ٹھیک ہے, اور بکرا کی آیت نمبر ایک گفتگو یہ ہوگا. ہمارا یہ ہوگا کہ نمبر ایک ترکیب آیا. ٹھیک ہے, دوسرا تجزیہ ہوگا, تیسرا ہوگا مفاہیم, طریقے پہ ہم نے ان شاء اللہ اپنے گفتگو کو آگے لے جانا ہے. جناب علی, ترکیب کہو یا عراب کہو ایک چیز ہے. ٹھیک ہے جی, عربی میں ترکیب کیا کہا جاتا ہے؟ عراب کہا جاتا ہے. عراب دیکھو ترکیب میں کسی بھی کمل کلمے کے عام طور پر ترکیب کرتے وقت آپ کو یہ دیکھنا ہے کہ وہ لفظ جو کلمہ آتا ہے اس کلمے کا جو آپ کو پہچانے پہلے کہ یہ کلمہ کون سا کلمہ ہے, اتم ہے, فیل ہے, حرف ہے. ٹھیک ہے, کم سے پہلے سمجھانا ہے. اس کے بعد پھر آپ اس کی جو ہے یعنی اس کی عامل ہے, عمل کرنے والا ہے یا غیر عمل کرنے والا ہے. ٹھیک, اس کے بعد پھر آپ نے کو دیکھنا ہے کہ یہ معرب ہے یا مبنی ہے. ٹھیک ہے, کیونکہ اعراب کی آدمی جو ہے علامات آتے ہیں, بنائے کمنے علامات آتے ہیں. اس کے بعد پھر آ کے اس کے پر جو ہے اس کے اعراب ہم نے دیکھنا ہے کہ یہ اگر معرب ہے فرض کریں, فیل بھی معرب ہو سکتا ہے, اتم بھی معرب ہو سکتا ہے. تو پھر اگر یہ معرب ہے تو اس کے اعراب کیا ہیں؟ آئیے مرفوع ہے یا منصوب ہے یا مجرور ہے, کیونکہ اعراب ہے چار ہیں, یہ تم میں رفع نصب اور جر ہے.
फेल में क्या है, रफा नसब और जज़्म है। तो आपने उसके अराब को देखना, उसके बाद अराब करने के बाद फिर आगे सबब और अराब आता है कि फिर अगर आपने कहा है कि ये मरफू है, ये कलमा मरफू है, तो फिर मरफू होने के लिए वो सबब है कि रफा का आमिल क्या है। तो रफा का आमिल सबब से मरा तो ये आमिल है, यानी उसका अमल करने, रफा में अमल करने वाला कौन सा आमिल है जिसने उसको रफा दिया। अगर आप कहते हैं कि ये मजरूर है तो फिर रफा क्यों, जर के लिए आमिल की जरूरत है। अगर आप मजलूम कहते हैं जज़्म के लिए क्यों आमिल है, ठीक है। और उसके बाद फिर आखिर में जो आता है वो एराब की अलामत, अलामत है एराब क्या भाई, ये कलिमा फरस कर अगर मरफू है तो उसमें रफा की अलामत बहुत सारी होते हैं ना, रफा की क्या अलामत है, अगर नज़ मनसूब है तो नज़ की क्या अलामत है, मजरूर है तो जर की क्या अलामत है। चीज़ों को आपने लिहाजा उसको आसान बनाने के लिए हमने क्या करना है, इसे कालम की शक्ल में बनाए, ठीक है। उसको कालम की शक्ल में बनाते हैं ताकि हमारे लिए कालम में सबसे पहले हमने कलिमे को लिखना है, उसके बाद फिर कलिमा लिखना है, उसके बाद आपने क्या करना है आप बिना, ठीक है, मोरब मरती है, मोरब तो या मरती, ठीक है जी। उसके बाद फिर रात बिना के जब मोरब मबनी लिखो, मोरब है या मबनी, मबनी। उसके बाद उसका एराब लिखो, एराब। उसके बाद आपने लिखना है आमिल या सबब, एराब लिखो या सबब लिखो या आमिल लिखो, ठीक ठीक है। उसके बाद फिर अलामत एराब, एराब ये चीज़ें हैं, ठीक है, जो उसमें आते हैं। तो उनमें सबसे पहले हम लिखते हैं कलिमा, ये ठीक है, क्या है अलिफ लाम मीम, जो हरफ मक़्ता है, हरफ मक़्ता को हम रख लेते हैं क्योंकि भी हमारे थोड़ा इतना तक मौजूद हम नहीं है। इसमें ज़ालिका, ये ज़ालिका में ज़ालिका तीन चीज़ें हैं, ज़ालिका में सबसे पहला क्या है, ज़ा है, ज़ालिका में क्या है, ज़ा है। तो ये ज़ा क्या है, नौ कलमा है, नौ कलमा इसमें इसम है, और इसम की कौन सा कस्म है, कौन सा कस्म है, इसमें इशारा है, ठीक है, इशारा है। उसके बाद फिर यहाँ पर दूसरा सवाल था कि आमिल है या गैर आमिल है। अब इसको हमने नहीं लिखा है, लेकिन आपने लिखना आमिल वाले में कि ये आमिल, अब यहाँ पर ये आमिल व आमिल नगैर आमिल न लिखे कहा तुमने, ये जरूरी नहीं, ठीक है, वो न लिखे तो कोई मसला नहीं है, लेकिन आपने ये लिखना है कि ये मोरफ है या मबनी। तो इसमें इशारा मोरफ होता है या मबनी, आप लोगों को पता है, मबनी होता है, मबनी होता है ना, इसमें इशारा मबनी है, ये मबनी होता है, ठीक है। उसके बाद मबनी है तो उस दौरान में फिर यानी दा यहाँ पर उसका एराब नहीं है मेरे ख्याल, इसका एराब महली है, ठीक है, दा मबनी है, क्योंकि मबनी के लिए भी क्या होता है महली एराब होता नहीं होता है, क्योंकि वो मुब्तदा वक़्त होता है कोई मबनी, इसमें मबनी या कोई खबर वक़्त होता है इसमें मबनी, कोई फाइल होता है तो उसमें मबनी का एराब होता है, लेकिन क्या होता है एराब महली होता है। तो लिहाजा ये महल, फिर महली क्या, फिर महली रफा, महल रफा, महल रफा, महलन मरकू है, ठीक है। और उसका आमिल क्या है, मुब्तदा इब्तिदा है, क्योंकि ये मुब्तदा वाक़ हुआ, ठीक है जी, मुब्तदा वाक़ है। और उसके अलामत एराब क्या है, महल, ये ना महल, क्योंकि महली चीज़ का अलामत एराब नहीं होता है, जो महलन मरकू होता है उसका अलामत नहीं होता है, अलामत एराब किसके लिए होता है, जो मोरफ हो, जो खुद ज़ाहिरन मोरफ हो उसके लिए अलामत एराब लिखा जाता है, लेकिन जो मबनी होता है, जो महलन मबनी होता है, महलन मोरफ होता है उसके लिए अलामत एराब नहीं। तो लिहाजा अलामत एराब की जब अभी अलामत ला के रखें, ठीक है। उसके बाद दूसरा क्या आता है, ये हो गया। उसके बाद फिर दा लिखा है ना, दा ली, ली में क्या है, दूसरा लाम है ना, लाम, लाम क्या है, ये हर्फ है, कौन सा हर्फ है, यहाँ पर हर्फ है ताकीद है, हर्फ ताकीद है, ठीक है जी, लाम में ताकीद है, यहाँ पर हर्फ है ताकि यहाँ पर ताकीद के लाए हैं। और ये मबनी है, मोरफ है, मबनी है, ठीक है जी, मबनी है। और उसके बाद फिर इसके लिए महल एराब नहीं होता, ठीक है जी, महल एराब नदारत। उसके बाद ये आमिल, यानी उसका आमिल क्या है, आमिल के लिए भी कोई वो नहीं है, क्योंकि अभी ये मोरफ नहीं है, आमिल नहीं है। तो बस फिर ये जो है आप अलामत एराब रखो, या अलामत बिना भी लग सकते हैं, पर अलामत बिना, और अलामत बिना का क्या हो जाएगा, मजबूर ली है ना, जा ली,
लाम ताकीद यहाँ पर असल में क्या होता है, गालबन लाम ताकीद मकतू होता है, ये लाम ताकीद गालबन क्या होता है मकतू, लेकिन यहाँ पर मकतूर होता है, क्यों मकतूर होता है, क्योंकि ये जगह साकिनन की वजह से आरजी कसरा है, वही असल लाम ताकीद मकतू होता है, ठीक है। तो लिहाजा मबनी अलल का असल में मबनी अलल फत है और कसरा क्या है आरजी है, ठीक है। उसके बाद का देखो अब यहाँ का काफ है खताब, ये काब हर्फ खताब है, लिखा इसमें इतम लिखा है, इसमें इस्तिबास है, इसमें ज़मीर नहीं, ये काब हर्फ खताब, यहाँ पर जो हर्फ खताब है, ठीक है जी, यहाँ पे थोड़ा इस्तिबास है, ये हर्फ खताब है, ठीक है जी, हर्फ खताब है, और ये हर्फ खताब यहाँ पर भी ये मबनी है, मोहरब नहीं है, मबनी है, और यहाँ पर भी उसके लिए वो नहीं है, ठीक है, रख लो खत्म। ऊपर वाला लिखा अब इसके बाद क्या है, जालिक का हो गया ना, अल किताब, अल किताब ये तुम है पहला हर्फ है, क्या है जामित है, किताब इसमें जामित, जामित, और मोरफ है या मबनी है, ये लेकिन किस अनुमान से रफ होना चाहिए आपको बताए, ये का इशारा है और इशारे के लिए मुशारेले होता है ना, और मुशारेले या इशारे के लिए बदल होता है या बयान होता है या उसके लिए क्या होता है, ये बदल अर्थ बयान और सिफत कोई भी हो सकता है, तीन में से करा दे सकते हैं, या आपको सिफत करा दो उसके लिए या बदल करा दो याद पे, लेकिन तीनों शर्तों में उसका एराब एक ही आएगा, एराब क्या आएगा वही पहले वाले का एराब, तो लिहाजा इसका एराब रब है, और ये क्या है सबब क्या है, लिकोन ही ताबअन लिल मुब्तदा बदलन सिफतन औ और ये रफा का जो है बराबर है बिताब आया है, क्योंकि जो क्या होता है मतबू को जो अरब आएगा ताबी का वही अरब आता है, और इसका अलामत अरब क्या है, क्योंकि इसमें जामित है और उसका मतलब जाहिर होता है, तो क्या है ये दम्मा है, ठीक है जी, अज़मतु ज़ाहिरा है, ज़ालिकल किताब वो है ना, ये अज़मतु क्या मल करता है अपने रफा देता है, ठीक है, और ये मबनी है, ला क्या है मबनी अलफत होता है, ठीक है, और इसके एराब नहीं होता है, जब एराब नहीं है तो फिर ये दोनों भी खुद बहुत, अलबत् यहाँ पर अलामत बिना क्या रहे, अलामत बिना मबनी अलल फत ये आप लिख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद क्या है ला रैबा, रैबा ये क्या है, इतम है फेल अरब है, इतम है और उसमें जामित है, ठीक है, इसमें जामित है ये भी, और ये मोरफ है या मबनी है, खुद मोरफ है ये लफ्ज खुद मोरफ है, लेकिन यहाँ तरकीब में क्या वाक़ हुआ है मबनी अलामा इन सब भी होता है, ठीक है, ये मोरफ है, मोरफ है, लेकिन यहाँ पर क्या है मबनी अलामा इन सब भी, क्योंकि आपको पता है कि लाइन जिन का इसम अगर क्या हो नकरा मुफरदा हो या मारफा मारफा हो या नकरा मुफरदा हो, मारफा नहीं मारफा हो, मारफा हो तो मबनी अलामा युरफा भी होता है, लेकिन नकरा मुफरदा हो तो क्या होता है मबनी अलामा युनसबु भी, ला रजुला फिर दार है नहीं, ला रजुला रजुला नहीं होता है बल्कि ला रजुला होता है, ठीक है, तो मबनी अलामा युनसबु भी कहा जाता है,
लाए नाइट्रोजन कैल्शियम अगर नकरा मुफरदा हो तो फिर वो मबनी अलामा युनसबी, यानी जिस अलामत पर इसको मंसूब होना चाहिए था लेकिन मंसूब नहीं होता बल्कि उसी अलामत पर मबनी होता है। मम्मी अलग था यहाँ पर, ठीक है, मम्मी अलग आप ये आएगा वो, ठीक है। अभी आप उसको यहाँ पर मोहरा भी करेगा, ठीक है, यहाँ पर उसको मोहरा लिखो लेकिन इसको यहाँ लिखना है मबनी अलग मंसूबी को, यहाँ पर एराब में, एराब में क्या लिखना है मबनी अलामा युनसबु बिह, यहाँ लिखना है, ठीक है। और उसकी अलामत क्या है, आमिल क्या है, सबब क्या है, लिखो नहीं इस्मन लिल्ला इन नाफिया लिल जिन, है ना, कैल्शियम क्या है मबनी अलामा युनसबु बिह होता है। और उसके जो है अलामत क्या है, मबनी अलल फतह, मबनी अलल फतह, क्योंकि मबनी तो मबनी अलल फतह होता है, ठीक है। बिजली बर्बाद के बाद क्या रहा, लड़ाई बा फी, ठीक है जी, फी क्या है, फी हर फी हर है हजार हजार है मबनी है और एराब नहीं है, ठीक है जी, आमिल भी नहीं है और मबनी अलग सुकून है, मबनी अलग सुकून, ठीक है जी। और फी हा, यहाँ पर हा, हा क्या है, इसमें इसमें जमीर है, इसमें जमीर है राइट, है नहीं है। और ये क्या है, मबनी है, जमीर मबनी होता है। और यहाँ पर क्या है, उसका एराब है नहीं, इसमें जमीर का एराब, एराब है ना, उसका मबनी का भी एराब तो होता है ना, कल तरकीब में एराब है, एराब क्या है उसका, यर है, एराब क्या है, ये मजरूर है ना, मजरूर है, ये क्यों मजरूर है, तब अब क्या है, और अलामत एराब क्या है, ये मबनी है तो अलामत एराब क्या है, ज़ाहिर है नहीं होता है, अलामत एराब नहीं, ठीक है जी। और उसके बाद फिर किताब ला रईबा फी हुदन, हुदन आखिर हुदन, हुदन क्या है, इसको मैं इसमें मुत्तक है, जामित है, मजदर है ना, ये हुदा मजदर है, बल्कि मजदर नहीं है, इसमें मुश्ताक है, मुश्ताक मजदर भी नहीं है, मुश्ताक हुदा इसमें मुश्ताक में मजदर ही है, बल्कि हुदा मजदर है, मजदर इसमें मजदर है, ठीक है। और ये मोहरफ है या मबनी है, मोहरफ है, मोहरफ। एराब क्या है, मंसूब रफा, एराब यहाँ पर उसका बाद ने उसको जो हाल करा दिया है, हाल करा दिया, हाल है तारबन, एराब उसका नसुब है, एराब का क्या है, नसुब है, क्यों, लिअन्नहु लिकौनिहि हालन, लिकौनिहि हालन किसके लिए, किताब के लिए, किताब। और उसके अलावा क्या है, नसुब है तो फिर मंसूब है ना, मंसूब बिलफतहतिल मुकद्दरा है, ठीक है जी, बिलफतहतिल मुकद्दरा, तो उसमें खबर आसानी की बिना पर ये मरफू है लिखा है, हाँ अब ये भी हो सकता है, हाल भी हो सकता है ये, या खबर में खबर आसानी भी हो सकता है, खबर में बाद खबर, खबर बाद खबर भी है, इम्मा ये नसब तो हतमन है, या तो हाल के अनुमान से है, अगर या रफा है, या उसको आप कहें या रफा है, रफा क्यों है, जानना हो अबारुन तानिन, तानिन किसके लिए, लाइन अब्दुल्जिन, लाइन अब्दुल्जिन की खबर क्या होता है, मरफू होता है ना, इसको मंसू होता है, खबर मरफू होता है। नहीं मुब्तदा क्या खबर हो सकता है, मुब्तदा खबर दाल का किताब ला रहे हैं फी हुदन, मुब्तदा के लिए खबर रफा है, अलामत क्या है, मुकद्दरा है, जब उसको मंसूब कराते कर वहाँ पर अलामत को मंसूब कराते हैं तो फतह मुकद्दर में फतह मुकद्दरा वहाँ पर एराब रहेगा, अगर आप उसको मरफू करा दे तो जम्मा मुकद्दर रहेगा, क्योंकि हुदन में जो अलिफ़ अलिफ़ मकसूर है, ठीक है, हुदन में जो है अलिफ़ मकसूरा होता है, और अलिफ़ मकसूरा क्या है, वो एराब को कबूल करने से
तो आदत बिना पर वहां पर जो है हरकत तकदीर में रहता है, चाहे आप नस को रखे चाहे अब को रफ को रखे, ठीक है। और आखिरी कदमा है लिल मुत्तकीन, लाम क्या है, अर्थ जर है, मबनी है और एराब का नहीं है, ठीक है। आगे ले जाओ उसके बाद मुत्तकीन, मुत्तकीन क्या है, इसमें मुश्ताक है, इसमें मुश्ताक है, मौरब है और एराब का क्या है, मजरूर है, ठीक है ना। और आलम आमिल क्या है, लाम है, कौन है मजरूरन बिल लाम, ठीक है। और अलामत अराब क्या है, यहाँ पर या है, अलामत अराब क्या है या है, क्योंकि ये क्या है, जम उन मुजक्कर सालिम, जम मुजक्कर सालिम में जो है जर की अलामत क्या होती है, या होती है। तो ये हो गया कलिमात के जो अराब हो गया, ठीक है जी। अब उसके बाद बाकी जो है दो, इसका दो जुमले हैं, हाँ जी, दो जुमल का अराब। नंबर एक, दालिकल किताब पूरा जुमला, दालिकल किताब अरबी का पूरा जुमला, ये जुमला के लिए महल अराब नहीं है, क्योंकि जुमला मुतालिफा है, जुमला इब्तदाइया है या जुमला मुतालिफा है, ठीक है। और दूसरा ला रबी खुद उसके अंदर ही छोटा जुमला है, जो कि सोगरा का जो जुमला है सोगरा कहा जाता है, ये ला रबी महल अर्रफा है, महल मरकू, पूरा जुमला महल मरकू है, क्योंकि ये मुब्तदा के लिए क्या है, खबर है। और अब खुदन को उसका खबर सानी करा दे तब भी दुरुस्त है, खुदन को हाल करा दे तब भी दुरुस्त है, ठीक है। यहाँ रख ले सल्लल्लाहु अलैहि सय्यिदिना मुहम्मद अहले बैतिहि तौहीरीन।